सर्दी, खांसी, गला खराब या नाक बहता हो, दवा खा खा के थक चुके हैं, मैं आपको कहता हूं सिर्फ ये तरीका एक दिन इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह सारी दवाइयां आप छोड़ देंगे। बस आपको इसमें करना क्या है, एक लहसुन की कलियां लेनी है और इसे पानी में उबाल लेना है और चोट मार के इसे पेस्ट तैयार करना है। अब इसमें थोड़ा सा आपको शहद ऐड कर लेना है, शहद ना मिले तो गुड़ या शक्कर ऐड करके और इसे चटनी नुमा तैयार करके दिन में 2 से 3 बार चाट लिया करें। इंशाअल्लाह पहले दिन में ही आपको आराम मिलेगा। दोस्तों, ऐसे ही घरेलू टिप्स जानने के लिए पेज को फॉलो करें, वीडियो को शेयर करें।